Hello guys, welcome back to our channel. Today we are going to a school in rain. But before going to the topic, please like, subscribe and share. Don't forget to share to your friends and family. जैसे कि देख रहे हैं आपकी बारिश बहुत तेज़ हो रही है। सभी लोग अपने अपने ऑफिस स्कूल जा रहे हैं और बच्चे देखिए फ्रेंड, बारिश की वजह से मौसम कितना प्यारा हो गया है, मगर बारिश की वजह से काफ़ी जगह पानी जमा हो गया है बारिश का, जिसकी वजह से लोगों को काफ़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही है ऑफिस जाने में, स्कूल जाने में। जैसे कि गाइस आप देख रहे हैं बच्चे अम्ब्रेला लगा के स्कूल जा रहे हैं और लोग ऑफिस जा रहे हैं। और अब मेरा स्कूल भी आ गया है, भाई मेरे को स्कूल ले आया है और अब मैं अपने स्कूल में एंटर करूँगी। और मैं पूरी तरह से भीग चुकी हूँ बारिश में, बट क्या करें, सैलरी लेनी है तो स्कूल जाना पड़ेगा। और बच्चे भी आ चुके हैं स्कूल में।